अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद उसामा और आप देख रहे हैं उसामा बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज का टॉपिक हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि हम गाड़ी का इंजन करवाने के बावजूद भी हमारी गाड़ी के अंदर से टैप्टों की बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है। ऐसे लगता है कि टैमक चैन वगैरह बोल गई है या इसका टैपट आवाज़ कर रहे हैं। बार बार टैपट टाइट करने के बावजूद भी वो आवाज़ नहीं जा रही होती। देखने में टैमक चैन भी बिल्कुल ठीक लग रही होती है और टैपट भी बिल्कुल ठीक तरीके से एडजस्ट होते हैं। टैपट एडजस्ट करने के बाद भी अगर आवाज़ ना जाए तो मैकेनिक हज़रात जो है वो टैमक चैन वगैरह रिप्लेस कर देते हैं। टैमक चैन रिप्लेस करने के बाद भी जो है उसकी हल्की हल्की टिक टिक की आवाज़ आती रहती है, जैसे कि टैबट लूज़ हों। तो मतलब कि आपके सारे पैसे ज़ाया चले जाते हैं और आपके गाड़ी का काम भी अच्छे तरीके से नहीं हो पाता। चलाते हुए गाड़ी बहुत ज़्यादा शोर करती है, गाड़ी को चलाने का भी दिल नहीं करता। वो क्या फ़ॉल्ट है और किस उसका हल क्या है, तमाम सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। वीडियो जो है वो पूरी वॉच कीजिएगा। यहाँ पर हमारे पास एक क्राउन लिफान की जो है वो केम मौजूद है। क्राउन लिफान के पार्ट्स बहुत अच्छे होते हैं, ये लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। जेन्युइन के बाद जो है क्राउन लिफान बहुत अच्छी कंपनी है। आप मेयारी काम के लिए भी क्राउन लिफान इस्तेमाल कर सकते हैं। ये चाइना की बाइक की एक केम है। ये बैरंग वाली केम जो है चाइना बाइक में इस्तेमाल होती है। यहाँ आप देख सकते हैं कि इस गेम के ऊपर किसी किस्म का भी निशान नहीं है, बिल्कुल साफ़ सुथरी इसकी सतह जो है जहाँ पे रॉकर चलते हैं बहुत साफ़ सुथरी है। और यहाँ पे हमारे पास एक पुरानी गेम मौजूद है। इसके आप देख सकते हैं कि जिस साइड पे रॉकर चलते हैं वहाँ पे निशान पड़ गए हैं, ये घिस घिस कर जो है ना यहाँ पे इसके ऊपर निशान चल गए हैं। जब भी इसके ऊपर से रॉकर वर्क करता है तो वो हल्की हल्की टिक टिक की आवाज़ देता है, चाहे आप टैपट जितने मर्ज़ी एडजस्ट कर लें। तो अगर आपकी गाड़ी की के अंदर भी यही मसला है, काम करवाने के बावजूद भी आवाज़ नहीं ख़त्म हो रही, तो आप ये गेम चेंज करके देखें। इंशाल्लाह आपकी गाड़ी का इंजन बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा, इसमें किसी किस्म की भी आवाज़ नहीं रहेगी। जिस वक्त आप गेम चेंज करें तो उसके रॉकर भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा। अगर उसके रॉकर भी दागी हों तो वो रॉकर भी आप चेंज कर दीजिएगा, तो आपकी गाड़ी बिल्कुल ओके हो जाएगी। उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।